दोस्तों बात करते हैं मैकबेरी एलएस सिरप के बारे में। इस सिरप के अंदर पर 5 ml में लीवोसल्बुटामोल 1 mg, एम्ब्रोक्सोल 30 mg और गुआफेंसिन 50 mg में आता है। दोस्तों इस सिरप का यूज मुख्य रूप से वेट कफ, मलगम वाली खांसी होने पर, गले में खराश होने पर और सर्दी जुकाम के लक्षणों में इस सिरप का यूज किया जा सकता है। इसके मैन्युफैक्चर की बात करें तो इसे मैक्लोड्स फार्मा द्वारा बनाया जाता है।